एक बार एक बिल्ली थी जो बहुत चालाक थी और एक छोटा चूहा था जो नटखट लेकिन अकेला रहता था। एक दिन चूहे को बिल्ली के जाल में फंसना पड़ा, लेकिन बिल्ली ने उसे नहीं खाया। उसने कहा, मुझे अब शिकार में मजा नहीं, चलो दोस्त बनते हैं। चूहा डरते डरते मान गया। दोनों ने साथ खाना ढूंढना, खेलना शुरू किया। गांव के जानवर हैरान थे। एक दिन बिल्ली बीमार पड़ गई तो चूहे ने उसकी देखभाल की। तब सबको समझ आया कि सच्ची दोस्ती जाति या रूप नहीं देखती। बिल्ली और चूहे की इस अनोखी दोस्ती के लिए एक लाइक तो बनता है। सब्सक्राइब जरूर करें।